हेलो श्रीकृष्ण सांग मैंने थंडा काश कफरू आम केमी 3 दिन भितर उपशम पाइबा आसतु जाना। 5 ରୁ 7ଟି तुलसी पत्र 1 इंच लंबार अदा फूल लगी गोटे लवंग छोट तेजपत्र 2टी गोलमरीच आ 1 चम्मच महू आम 2 कप पानी नेबा। ये सब को छोट छोट खंड करके छेचिकी पानी रे पकईदेबा। लो मीडियम फ्लेम रे पानी को 5 ରୁ 7 मिनिट सिझेबा जमीक 2 कप पानी रू 1 कप पानी रहिबो। मो वीडियोटी जदि भल लगुच आपण मैंने लाइक शेयर सब्सक्राइब निश्चय करंतु और मते आग को बढ़िबारे निश्चय सहायता करंतु। आपण घरे जदि महू अवेलेबल नहीं ताहले गुड़ 1 चम्मच गैस बंद करिवार 1 मिनिट पूर्वरु दे ताको भल करी गोली दियंतु। नाले जदि महू अच्छी 1 चम्मच कप को बाहर कर सारला पर भल करी गोली दियंतु। यही परी दिन को 2 थर 3 दिन पियंतु आपण तार निश्चय रिजल्ट पाई परिबे। आ देखंतु आपणकर काश कफ किपरि भल हो जाउछे। या निश्चय थरे घरे परीक्षा करी देखंतु।